अस्सलाम वालेकुम। दी कुकिंग लैब में खुश आमदीद। सर्दियां आते ही हर घर में खांसी और फ्लू का मसला शुरू हो जाता है। ऐसी सूरत में अगर घर में मौजूद नेचुरल और हाइजेनिक चीजों का इस्तेमाल करें तो ये हमारी सेहत के लिए बेहतरीन है। आज हम दी कुकिंग लैब में खांसी और फ्लू में फौरी आराम के लिए ऐसा ही कहवा पाउडर तैयार कर रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आपकी खांसी और फ्लू के लिए बेहतरीन कहवा। सबसे पहले एक पैन में 2 खाने के चमचे सौंफ शामिल करें। सौंफ में एंटीबैक्टीरियल अज्जा होते हैं जो हमारे डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करते हैं और दर्द में आराम देते हैं। अब इसमें 1 खाने का चमचा काली मिर्च शामिल करें। काली मिर्च में हाई एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी अज्जा होते हैं जो हमें मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने में मदद देते हैं। 2 खाने के चमचे छोटी इलायची। इलायची गला खुश्क होने से बचाती है और खांसी में आराम देती है। 4 अदद बड़ी इलायची, सिर्फ दाने शामिल करें। बड़ी इलायची हमारे दिल की सेहत और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद देती है और हमारे डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करती है। 1.5 खाने का चमचा लौंग शामिल करें। लौंग अपनी गर्म तासीर की वजह से सर्दी, जुकाम और गले की तकलीफ में फायदा पहुंचाती है। 2 बड़ी दारचीनी की स्टिक। दारचीनी ब्लड प्रेशर और शुगर दोनों को कंट्रोल करती है और जायके को बढ़ाती है। अब दरमियानी फ्लेम पर चूल्हा ऑन करें। तमाम अज्जा को 2 से 3 मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लें। चूल्हा बंद कर दें। अब इसमें 2 खाने के चमचे अदरक यानी सौंठ का पाउडर शामिल करें। इसे 30 सेकंड तक तमाम अज्जा के साथ ड्राई रोस्ट करें। अदरक हमारे गले की तकलीफ को कम करने में मदद देती है और साथ ही ब्लड प्रेशर और शुगर को भी कंट्रोल करती है। इसे अच्छी तरह ग्राइंड कर लें। आप इस पाउडर को किसी एयरटाइट जार में 3 से 4 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। आइए अब हम कहवा तैयार करते हैं। एक पैन में 1 गिलास या 300 मिलीलीटर पानी शामिल करें। इसे बॉईल होने दें। अब इसमें 2 खाने के चमचे गुड़ शामिल करें। गुड़ के हल होने तक पकाएं। अब इसमें 2 चाय के चमचे कहवा पाउडर शामिल करें। दो से 3 मिनट तक पकाएं। कहवा तैयार है, चूल्हा बंद कर दें। खांसी और फ्लू में फौरी आराम के लिए स्पेशल कहवा तैयार है। आप भी आज ही ये जबरदस्त कहवा पाउडर अपने घर में बनाकर महफूज करें ताकि सारी सर्दियां आप और आपके बच्चे मौसम के असरात से महफूज रहें।
इस कहवे के ना सिर्फ और भी बेशुमार फवाइद हैं, बल्कि ये पीने में भी बेहद मजेदार है। तो जनाब, ये मजेदार कहवा तैयार कीजिए और सर्दी, खांसी और जुकाम को गुड बाय कीजिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे मजेदार खानों की हर रेसिपी बर वक्त आप तक पहुंच सके।